आपने कभी अंतरिक्ष की आवाज सुनी है? तो आइए आज मैं आपको सुनाऊंगा कि अंतरिक्ष की आवाज कैसी होती है। लेकिन सबसे पहली बात, अंतरिक्ष में कोई आवाज ही नहीं होती, क्योंकि स्पेस में ज्यादातर वैक्यूम है और वैक्यूम में साउंड वेव ट्रेवल नहीं कर सकती। लेकिन साइंटिस्ट फिर भी थोड़ा जुगाड़ लगाकर स्पेस में दूसरे प्लेनेट्स की आवाज को सुनने के लायक बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको सुनाता हूँ।